गाइस आज तो टोचन किंग ग्रुप ने निकाली सारे ट्रैक्टरों के साथ रैली। राम राम भाई सारे भाइया ने। तो गाइस सबसे पहले टोचन किंग और स्वराज का शो लगा लेते हैं और फिर रोहित भाई चल देते हैं फ्लैग रॉड लेने। फिर सारे ट्रैक्टरों पे फ्लैग लगा के रेडी कर लेते हैं और फिर सारे ट्रैक्टरों को लेके चल देते हैं 15 अगस्त की रैली निकालने। और फिर पहुंच जाते हैं हाईवे पे जहाँ पूरा रोड जाम कर देते हैं और फिर ट्रैक्टरों को लेके पहुंच गए एक अच्छी सी लोकेशन पे जहाँ सारे ट्रैक्टरों को एक लाइन से खड़ा करके रील शूट कर लेते हैं। और फिर रोहित भाई बुलडोजर से कर लेते हैं थोड़ा बहुत स्टंट और रैली निकालने के बाद सारे ट्रैक्टर को लेके पहुंच जाते हैं घर और फिर सारे ट्रैक्टरों से फ्लैग निकाल के बढ़िया से रख देते हैं। तो ऐसे ही मिनी ब्लॉग देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।